अब मेरे जैसी आलसी लड़की को ना खाना बनाना मतलब कुछ भी करवा लो पर खाना मत बनाओ, वो भी जब भूख लगा हो तब बहुत गुस्सा आता। तो वैसा ही कल हुआ। क्लास से मैं आई, शाम के 4 बज रहे थे। उसके बाद मैंने सोचा कि चलो कुछ खाएंगे, भूख लगा हुआ। फिर मैंने किचन में जाके क्या देखा, कुछ भी नहीं खाना था, कुछ भी खाना नहीं बचा हुआ था, सब खत्म हो गया था। फिर मैंने सोचा अब क्या खाऊं क्या खाऊं, भूख इतनी जोर से लगी थी ना। फिर मैंने सोचा चलो आलसी हूँ, अब पास्ता बनाने का मेरा उतना फ्राई करो, उसे बॉईल करो, देन उसके बाद उसे उतना करो, भूंजो भूंजो, उतना मेरे को मन ही नहीं कर रहा था। मैंने फटाक से कुकर बैठाया, उस पर थोड़ा सा वेजिस सॉटे कर लिया, उसके बाद 2 सीटी मार दिया, देन उसके बाद रेडी हो गया मेरा यार। उसके बाद क्या एंजॉय किया, खाने में टेस्टी था। ओके।